अस्सलाम वालेकुम। मैं बोल रहा हूँ मिस्टर अली और आप देख रहे हैं इलेक्ट्रिकल नॉलेज। आज हम आपको ये बताएंगे कि ये एक डिवाइस है जो घर के वोल्टेज, ठीक है, उसको कंट्रोल करने के लिए, ठीक है। ये देखें, ये एक डिवाइस है, ठीक है, छोटी सी डिवाइस है, मगर ये है कि इसका काम बहुत ज़बरदस्त है। आपकी फ्रिज, टीवी, इसके बाद लैपटॉप, कंप्यूटर, इसके बाद कोई भी ऐसी चीज़ घर की जो है ना, आप इसके ऊपर चला सकते हैं, ठीक है। वापडा के जो वोल्टेज वगैरह होते हैं सम टाइम बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है। तो घर की चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए हम ये डिवाइस लगा सकते हैं। अब मैं आपको इसको चला के दिखाता हूँ कि इसका तरीकाकार क्या है, कैसे चलनी है, क्या क्या इसके फंक्शन है, ये मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए, मैंने इसको ऑन कर दिया, ठीक है। अच्छा, ये लाइट देखें, आप देख रहे हैं, ये इनपुट की लाइट ऑन हो गई है, मगर आउटपुट की अभी नहीं हुई। जब ये आउटपुट की लाइट ऑन होगी, ये तकरीबन इसके अंदर टाइमर लगा हुआ है जो 3 मिनट के बाद जो है ना आउटपुट की लाइट होगी, और उसके बाद हम इसके ऊपर लोड आपको लगा के दिखाएंगे, ठीक है, कि कितने वोल्टेज आ रहे हैं, ठीक है, क्या हो रहा है, क्या नहीं चल रहा है इसके ऊपर, ठीक है, क्या क्या चीज़ें चल सकती हैं, ये भी आपको बताएंगे इसको। अच्छा, ये देख रहे हैं आप, इसके अंदर सेफ्टी क्या है कि इसके अंदर एक फ्यूज़ लगा हुआ है जो कि 10 एम्पेयर का है, ठीक है। तो इसकी ये सेफ्टी है कि कोई भी शॉर्ट सर्किट होगा तो सबसे पहले ये फ्यूज़ जो है ना ब्लास्ट हो जाएगा, मगर ये आपकी डिवाइस बच जाएगी, ठीक है। अभी जैसे ही ये ऑन होती है तो आपको चेक करवाते हैं इसमें वोल्टेज कितने आ रहे हैं, ठीक है। तो ये इसलिए एक छोटी सी डिवाइस है, आप स्टेबलाइज़र लेने की ज़रूरत नहीं है। स्टेबलाइज़र जो है आप देखेंगे कि वो 2500-3000 रुपये का स्टेबलाइज़र है, जो कि आम एक कोई भी घरेलू जो है ना वो ले नहीं सकते, घरेलू बंदे जो है ना ले नहीं सकते, कोई भी बंदा नहीं ले सकता, जो नॉर्मल से लोग हैं वो नहीं बेचारे ले सकते। तो इसके लिए एक छोटी सी डिवाइस है, इसकी जो प्राइस है वो मैं आपको चैनल के नीचे जो है ना ऐड कर दूँगा और अपना नंबर भी दे दूँगा, तो आप ना कॉल करके पता भी कर लीजिएगा, अगर लेना होगा तो तब भी बता दीजिएगा, ठीक है। तो ये बस ऑन होती है तो मैं आपको इसका बाकी जो है ना फंक्शन बताता हूँ। तो ये देखिए, हमने ये एक मीटर रखा हुआ है, ठीक है, डिजिटल मीटर है हमारे पास। ये देखिए, ये लाइट ऑन हो गई है, ठीक है। अब हम इसको ऑन करते हैं, ये देखें, ठीक है, ये हमारे वोल्टेज आ रहे हैं अभी 238, ठीक है, ये एग्जैक्ट वोल्टेज है अभी। अच्छा, ये देखें, ये इसका डिब्बा है, ठीक है। इसके ऊपर आप फ्रिज, कंप्यूटर, प्रिंटर, लैपटॉप, टीवी, इसके बाद ये टेलीफोन वगैरह, कोई भी ऐसी चीज़, यानी बस आप मोटर नहीं चला सकते और पंखे पे भी आप लगा सकते हैं। कोई भी ऐसी चीज़ है जिसके एम्पेयर ज़्यादा ना हो, उसके ऊपर आप ये चीज़ चला सकते हैं, ठीक है। तो इसकी वारंटी है तकरीबन 6 मंथ के लिए, ठीक है। तो ये 3 मिनट बाद ऑन होता है, ये मैंने आपको पहले बता दिए। तो अभी ये देखें, वोल्टेज कम ज़्यादा है, तकरीबन 238 आ रहे हैं। इसका फंक्शन ये है कि अगर वोल्टेज आपके, ये देखें, ये डिब्बे के ऊपर भी मेंशन है, ठीक है, ये देखें, मैं आपको बताता हूँ। अगर आपके वोल्टेज 250 से ऊपर होंगे तो ये डिवाइस जो है वो ट्रिप कर जाएगी, ठीक है। और अगर आपके वोल्टेज लो होंगे, यानी आपके वोल्टेज 190 के ऊपर होंगे, 190 के ऊपर, तो ठीक है, तब भी ये डिवाइस ट्रिप हो जाएगी। जब इसके वोल्टेज स्टेप होंगे तकरीबन 220 या 240, 230 एंड 180 भी होंगे, तब भी ये ट्रिप कर जाएगी, ठीक है। तो ये आपके लिए डिवाइस है, बहुत अच्छी डिवाइस है, ठीक है। इसको आप यूज़ करें, ठीक है, उसके बाद हमें बताएं, ओके। तो ये आपको जब चाहिए तो आप हमें कॉल करें, मैसेज करें, या चैनल के नीचे जो है ना आप लिख के हमें सेंड कर दें मैसेज, तो हम आपको जो जहाँ पे ये बनती हैं उससे कम रेट में आपको मंगवा के देंगे, मार्केट से कम रेट में। मार्केट में मेरे ख्याल में इसकी कीमत जो है ना तकरीबन
1500 है। हम आपको जो है ना 1000 में जो है ना अवेलेबल कर देंगे, ठीक है। तो ये फ्रिज के ऊपर लगाई जा सकती है, ज़्यादातर जो इसका पर्पज़ है वो फ्रिज के ऊपर है। चलो ठीक है दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हमें और मौका दें कि हम अच्छी वीडियो जो है ना आपको मतलब इस तरह बताते रहें। थैंक यू सो मच।